हेलो दोस्तों, कैसे हो। आपको और कुछ नहीं करना, बस वीडियो पूरा देखना है। और हाँ, इस ब्लैक वाले डॉग पर निगाहें जमाए रखना और देखना कि बार बार फेल होने के बाद भी ये डॉग किस तरह टेबल पर रखे बाउल तक पहुंचने की कोशिश कर रहा है। लेकिन क्या ये बाउल तक पहुंच पाएगा? तो आइए देखते हैं। तो आखिरकार कड़ी मेहनत करने के बाद ये अपनी मंजिल तक पहुंच ही गया। अब अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक जरूर करें।